अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आई होप आप सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो आज मेरे भाई आ रहे हैं घर पर, क्योंकि मैं अपने मम्मी के घर पर जा रही हूँ और वो मुझे लेने आ रहे हैं। तो अभी मुझे बहुत सारा काम भी बाकी है। अभी घर में चिकन लेकर आए हैं तो मैं चिकन बिरयानी पकाऊंगी और बैग में अभी मुझे कपड़े भी रखना है। अभी धो रही हूँ मैं चिकन, बिरयानी पका रही हूँ इसलिए अभी चिकन धो रही हूँ। चिकन को अच्छी तरह धोने के बाद में ही मैं बिरयानी पकाऊंगी। तो गाइस, घर में अदरक लहसुन का पेस्ट हमारे ख़त्म हो गया था। अभी मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट पीसा है। इसके बिना किसी भी खाने में, किसी भी सालन में हम बनाएं तो स्वाद ही नहीं आता है, टेस्ट ही नहीं रहता है। चाहे हम खिचड़ी भी बनाएं तो उसके लिए हमें अदरक लहसुन लगता ही है। इसलिए मैंने अभी थोड़ा सा ही बनाया है। अदरक लहसुन जितना कम बनाएंगे उतना ज़्यादा टेस्ट, ज़्यादा दिन का हम रखेंगे तो घर में उसकी में जो होता उसकी स्वाद कम हो जाता है। इसलिए मैं थोड़ा बनाते रहती हूँ। तो गाइस, मैंने बिरयानी के लिए सारे मसाले बना लिए हैं, आप लोग देख सकते हो। इसके अंदर मैंने हरी मिर्ची, कोतमीर, पुदीना, गरम मसाला, प्याज, चिकन, दही, नमक वगैरह ऐड किया है, देख सकते हैं आप लोग। इसलिए अभी मैंने बिरयानी पकाई है, आप लोग देख सकते हो। गोश्त मैंने मैरिनेट होने के लिए रख दिया है और यहाँ पर मैंने चावल भी रख दिए हैं पकने के लिए बिरयानी के, जिसको मैंने बघारा है। देख सकते हैं आप, लौंग, इलायची, हल्दी, शाजीरा डाल के। और यहाँ बिरयानी को मैरिनेट होने के लिए रख दिया है चिकन की। तो ये देखिए, इसके अंदर सारी चीजें डाल के मैंने गोश्त को अच्छी तरह से, बहुत देर हो गए है अभी तो रख के। और यहाँ पर हमारे चावल भी पक रहे हैं बिरयानी के। और ये कुछ ऊपर से डालने के लिए मैंने कोतमीर और पुदीना और प्याज यहाँ पर रखा हुआ है। अभी तो मुझे बहुत सारी तैयारी भी करना है। अभी मुझे कपड़े भी रखना है अपने बैग में और कुछ जो सामान भी है वो भी रखना है। सारी चीज़ें अभी बैग में मुझे रखने की है। तब तक मैं पहले बिरयानी पका ले रही हूँ, क्योंकि ये काम पहले हो जाएगा तो बेटर होगा, क्योंकि पकाने के लिए ज़्यादा टाइम लगता है और सामान जमाने के लिए इतना टाइम नहीं लगेगा, थोड़ी ही देर में हो जाए। तो बिरयानी हमारी पक चुकी है, चावल भी पक गए हैं। अभी ये अब इसमें डाल देती हूँ सारे चावल। तो थोड़ा सा मैंने रेड कलर लिया है इसके ऊपर डालने के लिए। मम्मी, मेरा कच्चा गाय का तेल है। और उसके ऊपर ले रही हूँ मैं प्याज, पुदीना, कोतमीर, देख रहा था मम्मी तू तो देख सकते हो आप लोग, सारी चीज़ों को मैंने इस तरह से बिरयानी के ऊपर रख दिया है और इसे थोड़ी देर दम होने के लिए रख देती हूँ।
तो इसे सिर्फ 5 मिनट के लिए मैं रख देती हूँ पकने के लिए। सारी रेडी हो चुकी है। 5 मिनट के बाद में हम इसे चेक करके देखते हैं। वैसे तो फाइनली ये बन ही जाएंगी, वैसे तो पक ही जाएंगी ये बिरयानी। 5 मिनट के बाद में हम इसे 5 मिनट में हमारी बिरयानी पककर रेडी हो जाएंगी। तो सारी चीज़ों को मैंने मिला दिया है इसके अंदर और ढक्कन झाँक कर भी रख दिया है प्लेट। गाइस हमारी बिरयानी बनके रेडी हो चुकी है। अभी भाई को और मेरे हस्बैंड को भी आने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम है। अभी वो है नहीं यहाँ पर, बाहर गए हुए हैं। तब तक हम दोनों को भूख लगी है, मेरे बेटे को और मुझको। तो हम दोनों मिलके अभी खा लेते हैं, फिर उन दोनों आएंगे, भाई और मेरे हस्बैंड। तो गाइस मैंने कपड़े जमाने के लिए बैग निकाला है, देख सकते हो आप। ये मैंने नांदेड़ से लिया था ये बैग। पहले का जो बैग था मेरा वो टूट गया था उसका, इस तरह का। तो ये बैग मैंने लिया है और बैग को मैंने निकाल लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ कपड़े। और थोड़ी सी इस पे धूल भी बैठ गई है तो उसे झटक लेती हूँ। मेरा बेटा भी आ चुका है। चल बेटा रेडी हो जा, पानी नहा लो। अब पानी नहीं लाऊंगा। तो कपड़े निकाल लेती हूँ अब अलमारी में से। नहीं, इससे अंदर कुछ नहीं है। तो गाइज बैग में मैंने कपड़े डाल दिए हैं और ये बैग मैंने लिया था, आप लोग देख सकते हो, काफ़ी बड़ा भी है। और यहाँ से भी इसको इस तरह से डोरी आई है पकड़ने के लिए, और ये यहाँ से भी है। और नीचे बर्तन वगैरह नहीं जाना, इधर देख। अच्छा तो गाइस अभी हम ट्रेन में तो बैठ गए हैं और अभी आधे रास्ते तक है। अभी हमारा घर भी आने वाला है, अभी 1 घंटा लगेगा घर आने के लिए। तो देख सकते हो ट्रेन में से यह मेरा बेटा और मेरा भाई बैठे हुए हैं। तो गाइस अभी ट्रेन रुकी है यहाँ पर और पब्लिक भी ज़रा कम हो गई है ट्रेन में। तो देख सकते हो आप, यहाँ पर घोड़ा भी है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। घास खा रहा है यहाँ पे घोड़ा, ये देख सकते हैं। ये देखो आप, यहाँ पर घोड़ा भी है, घास खा रहा है यहाँ पर। ट्रेन यहाँ पर रुकी है अभी। ये देखो अभी आशाद यहाँ पर है, मेरा बेबी है यहाँ पर। हम अभी ट्रेन में ही है, रात का वक्त हो चुका है, ट्रेन चालू है और मैं यहाँ पर बैठी हुई हूँ। आप लोग देख सकते हो ट्रेन चालू होगी अभी आधा घंटा लगेगा हमें घर पर जाने के लिए। आशास की शरारत यहाँ पर भी चालू है, ट्रेन में भी। नहीं वो चीज़ों को हाथ नहीं लगाते बेटा, रख दो।
अशा ये देखो रास्ता यहाँ पर। मैं खिड़की के पास बैठी हुई हूँ। आप लोग देख सकते हो।